अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम मोहम्मद रिज़वान आपकी बारगाह में हाज़िर हूँ। अपने चैनल के तमाम ही नाज़रीन को खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैर व आफ़ियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत प्यारा लवूक यानी चटनी बनाने का तरीका बता रहा हूँ। ये लवूक खांसी को दूर करता है। छोटे बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा उनके लिए कारगर है। छोटे बच्चों के सीने में जब खर की आवाज़ आती है और बलगम को वो ख़ारिज नहीं कर पाते, जिस वजह से उनको तकलीफ़ होती है, और तिब बलगमी को ये बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। अगर शीर ख्वार बच्चों को ये मुतवातिर खिलाया जाए तो बच्चों को मोटा करता है, मोटा ताज़ा करके उन्हें ताकतवर बनाता है, ठीक है। और खांसी को, बलगमी खांसी को ये इस तरह से दूर कर देता है, बहुत जल्द दूर कर देता है, ठीक है। ये ख़ास लवूक है। आपको इसमें लेना क्या है मैं आपको ये बता देता हूँ, ठीक है। इसमें कोई ज़्यादा आइटम नहीं लेने हैं, बहुत आसान सा नुस्खा आज मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। आपको लेना है काकड़ा सींगी सुर्ख रंग वाली 1 तोला। काकड़ा सींगी सुर्ख, जो सुर्ख रंग वाली होती है ना, वो 1 तोला लेनी है। असलसूस मुक्षर 3 माशा, मूवीज़ मुनक्का 11 दाने, और शहद लेना, ठीक है। इन तमाम चीज़ों को पीस कर शहद में मिला लें, चटनी बन जाएगी। और बच्चों को इस्तेमाल कराएं ये लवूक, ठीक है। इंशाअल्लाह सुबह शाम इस्तेमाल कराते हैं, जिससे बच्चों की खांसी, बलगमी खांसी, बलगम का एकदम आसानी के साथ इखराज हो जाएगा। सीने की तकलीफ़ दूर हो जाएगी, बच्चा ताकतवर होगा और जो है मोटा ताज़ा भी हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों, बहुत ही कामयाब नुस्खा है। आप इसे इस्तेमाल करके ज़रूर बताएं। अब सर्दी आने वाली है, देखो कुछ दिन बाद, ठीक है दोस्तों। तो अब ये शिकायत बच्चों को बहुत ज़्यादा होने वाली है, इसलिए अभी से ही आप बना के तैयार करके रख लें। जब भी कोई दिक्कत हो, या जैसे मौसम चेंज होता है तो फिर बहुत ज़्यादा बच्चे परेशान होते हैं, पसलियाँ चलती हैं, सीने में उनके बड़े तकलीफ़ का सामना होता है, ठीक है, ठंड लग जाती है। ऐसी सूरत में ये बहुत ज़्यादा मुफीद है लवूक। इसे इस्तेमाल कराइए, मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं, ताकि आने वाली तमाम वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाएं, ठीक है दोस्तों। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।